हेलो गाइस, ये देखिए ये बटूक है और इसका ना ध्यान है टीवी पे। ये देखो, ये किसी की बात नहीं मानती टीवी के आगे। बटूक देखो, एक बार चिल्लाया बटूक, कैसे कान गटी आ रही है। बटूक, ए बटूक, देखो इसको यहाँ पे मेरा हाथ नजर नहीं आ रहा, दिखाई नहीं दे रही हूँ मैं से ज्यादा इग्नोर करी मेरे को। देखो हंस रही, कितनी बदतमीज बच्चा। कौन कौन के घर में ऐसा बच्चा, जरा कमेंट करो मुझे।